इंडिया की #1 चॉइस भारत मैट्रिमनी। कफ सिरप से मौत मामले में बड़ा अपडेट, सरकार अलर्ट मोड पर है। आज राज्यों के साथ केंद्र सरकार की बैठक होने वाली है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक होगी। स्वास्थ्य मंत्रालय जारी कर चुका है एडवाइजरी। पहले ही एडवाइजरी जारी हो चुकी है। डॉक्टर्स पर एक्शन लिया जा रहा है जिन्होंने ये दवाई प्रिस्क्राइब की है। कुमार कुंदन हमारे संवाददाता में ज्वाइन कर चुके हैं। कुमार कुंदन, एडवाइजरी में क्या बताया गया है? आज जो बैठक होने वाली है वो कितनी महत्वपूर्ण है? देखिए, यह बताता है कि मामला कितना गंभीर है और इस पूरे मामले में दो बातें सामने आई है। राजस्थान की अगर बात करें तो उसमें ऐसा सामने आ रहा है कि जो बड़ों का कफ सिरप था वो बच्चों को पिला दिया गया, जिसकी वजह से बच्चों की मौत हुई है। और मध्य प्रदेश के जो कफ सिरप वाले मामले में है उसमें एडल्ट्रेशन और तमाम तरह की शिकायतें आ रही है। हालांकि फाइनल रिपोर्ट अभी नहीं आई है। अब कफ सिरप के इस्तेमाल को लेकर प्रगति केंद्र सरकार ने 2 दिन पहले ही एडवाइजरी जारी की है, लेकिन इस एडवाइजरी पर कितना अमल हुआ, इस पर किस तरह से एक्शन लेना है, इसको लेकर आज 4 बजे सभी राज्यों के मुख्य सचिवों के साथ एक बैठक बुलाई गई है और इस बैठक में दिशा निर्देश तय किए जाएंगे और साथ में ही इस बात को भी अमली जामा पहनाया जाएगा कि इस पूरे मामले को सख्ती से लागू किया जाए, क्योंकि देश के कई ऐसे राज्य हैं जहां से इस तरह की शिकायतें आ रही हैं। तो सरकार के लिए परेशानी वाली सबब ये भी है कि जो वोकल फॉर लोकल का नारा लगाती है और अपने ब्रांड को आगे बढ़ाने की कोशिश करती है, ऐसे में अगर इस तरह की शिकायतें आ रही है तो ये कहीं न कहीं सरकार के लिए परेशानी की सबब है, खास करके तब जब पहले भी विदेशों में कफ सिरप के इस्तेमाल को लेकर सवाल उठते रहे हैं। तो इसलिए सरकार इस पूरे मामले पर सजग है और दूसरी तरफ मौतों का सिलसिला भी नहीं रुक रहा है। तो किस तरीके से इस पे अमल होना चाहिए, क्या कार्रवाई होना चाहिए, इसको लेकर आज एक बड़ी बैठक बुलाई गई है। कुमार कुंदन, डीजी के इस्तेमाल को लेकर 300 से ज्यादा मौतें दुनिया में हो चुकी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका जानकारी के लिए। इधर मध्य प्रदेश में कफ सिरप से मौत मामले में एक्शन हुआ है। छिंदवाड़ा में एक डॉक्टर को गिरफ्तार कर लिया गया है। एमपी स्पेशल टीम ने डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार किया है। डॉक्टर प्रवीण सोनी पर दवा लिखने का ही आरोप है कि प्रेस्क्रिप्शन में दवा इन्होंने लिखी। डॉक्टर के खिलाफ मामला भी दर्ज हुआ था। तो कफ सिरप जिसकी कुमार कुंदन भी बात कर रहे थे, अपडेट दे रहे थे, कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप की रिपोर्ट में बड़ा पर्दाफाश हुआ है। कई गुना ज्यादा पाई गई है डाई एथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा, जो कि एक पॉइजनस पदार्थ होता है। मानक मात्रा से 480 गुना ज्यादा पाई गई है डाई एथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा। कफ सिरप में 0.10% होना चाहिए, लेकिन डाई एथिलीन ग्लाइकॉल की जो मात्रा पाई गई है वो काफी ज्यादा क्वांटिटी में है, मानक मात्रा से 480 गुना ज्यादा। इंडिया की #1 चॉइस भारत मैट्रिमनी।